हे दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे हाउ टू कॉपी ए प्रोग्राम फ्रॉम एम कार्ड टू मशीन, अर्थात एम कार्ड जिसे कुछ लोग डीएनसी के नाम से भी जानते हैं, उससे मशीन में कॉपी प्रोग्राम कैसे किया जाता है। सबसे पहले प्रोग्राम कॉपी करने के लिए हम लोग ऑफसेट के सेटिंग पेज में आकर के यहाँ पर इनपुट आउटपुट चैनल में 4 नंबर दे देंगे, क्योंकि हमारी कोई भी मशीन रहती है फानू कंट्रोलर में, जो 4 नंबर यहाँ पे इनपुट आउटपुट चैनल में लिखा रहेगा तो वो एम कार्ड को रीड करती है, और यहाँ पर 17 नंबर रहेगा तो वो पेन ड्राइव को रीड करती है। तो सबसे पहले यहाँ पर ये कंफर्म कर लीजिएगा कि इनपुट आउटपुट चैनल के अंदर यहाँ पर आपका 4 नंबर लिखा रहे जब हम एम कार्ड से कोई भी प्रोग्राम को मशीन के अंदर कॉपी कर रहे हैं उस केस में। सबसे पहले यहाँ पर हम 4 नंबर कर लेंगे, देन हम आ जाते हैं कंट्रोल पैनल के ऊपर। कंट्रोल पैनल के ऊपर हम एम कार्ड को प्रॉपर तरीके से माउंट कर देते हैं। एम कार्ड जो है हमने एक प्रोग्राम बनाया है जो कि डीएनसी या किसी सॉफ्टवेयर की मदद से बनाया हुआ है। सॉफ्टवेयर से अब इसमें कॉपी करने के लिए सबसे पहले एम कार्ड को प्रॉपर तरीके से मशीन के अंदर माउंट कर देंगे, या जहाँ पर भी उसका स्लॉट रहेगा वहाँ पर प्रॉपर तरीके से लगा देंगे। उसके बाद हम सेलेक्ट करेंगे हमारा सबसे पहले एडिट मोड। नीचे की तरफ आप देख पा रहे हैं सबसे पहले हमने एडिट मोड सेलेक्ट कर लिया है। एडिट मोड सेलेक्ट करने के बाद हम मशीन में मौजूद प्रोग्राम बटन पर क्लिक करेंगे। प्रोग्राम बटन पर क्लिक करने पर हमारे सामने यहाँ पर फोल्डर का ऑप्शन आता है। इस पर क्लिक करके यहाँ पर हम फोल्डर के पेज को ओपन कर लेंगे। फोल्डर के पेज को ओपन करने के बाद यहाँ पर ऑपरेट का सिंबल रहता है, ऑपरेट पर क्लिक करेंगे। देन हम यहाँ पर क्लिक करेंगे डिवाइस के ऊपर। डिवाइस पर क्लिक करने पर हमारा जो डिवाइस कौन कौन से इसमें लगे हुए हैं वो सब ओपन हो जाएंगे। देन प्लस का क्लिक करके यहाँ पर हम एम कार्ड या यूएसबी में से चूज़ कर सकते हैं। अभी हम एम कार्ड से कॉपी कर रहे हैं तो हम एम कार्ड पर क्लिक करेंगे। एम कार्ड पर क्लिक करने पर हमारे एम कार्ड के अंदर जो भी प्रोग्राम रहेंगे वो सारे के सारे ओपन हो जाएंगे। अब हमें जो प्रोग्राम कॉपी करना है हम एरो की से ऊपर नीचे करके उस प्रोग्राम को सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी हम ये फेसिंग का जो प्रोग्राम है इसे कॉपी करने वाले हैं, तो हमने अभी यहाँ पर एरो को फेसिंग पे दिखा दिया है, तो वो फेसिंग का यहाँ पर हाईलाइट दिखा रहा है। देन यहाँ पर हम प्लस का सिंबल दबाएंगे, तब यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शन हो जाता है एफ इनपुट का। सबसे पहले यहाँ पर हमें एफ इनपुट पर क्लिक करना है। एफ इनपुट पर क्लिक करने पर हमारे सामने इस तरीके से स्क्रीन ओपन होती है, जिसमें हम सबसे पहले प्लस के बटन को दबाएंगे। प्लस के बटन को दबाने पर फिर ऑप्शन ओपन होता है एफ गेट का। अब यहाँ पर एफ गेट को क्लिक करना है, देन फिर से प्लस के सिंबल को क्लिक करना है। देन यहाँ पर फिर हमारे सामने यहाँ पर ओपन होता है एफ सेट एंड पी सेट, जिसमें से हमें एफ सेट को दबाना है, और उसके बाद हमें हमारा जो प्रोग्राम नंबर मशीन के अंदर कॉपी करना है वो नंबर इनपुट कर देना है। ध्यान देने वाली चीज़ यहाँ पर ये है, जो हम प्रोग्राम नंबर यहाँ पर इनपुट करेंगे वो मशीन के अंदर ऑलरेडी इनपुट नहीं होना चाहिए। जो वही प्रोग्राम नंबर इनपुट करना है जो मशीन के अंदर प्रोग्राम ना हो। उसके बाद हमें यहाँ पर क्लिक करना है पी सेट अर्थात प्रोग्राम नंबर हमने सेट कर दिया है। देन पी सेट पर क्लिक करना है। पी सेट पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर ये एग्जीक्यूट का बटन रहता है, इसे प्रेस करेंगे। जैसे ही हम इसे प्रेस करेंगे तो हमारा यह प्रोग्राम कॉपी हो जाएगा, और यहाँ पर आप ऊपर की तरफ देख पाएंगे कि हमारा जो प्रोग्राम नंबर हमने जो इनपुट किया है वो प्रोग्राम मशीन के अंदर कॉपी हो गया है। प्रोग्राम बटन को क्लिक करके हम इस प्रोग्राम को देख सकते हैं कि हमारा ये प्रोग्राम कॉपी हुआ है, ये मशीन के अंदर आ चुका है डीएनसी से। सो नाउ वी डिस्कस अबाउट द समरी ऑफ द वीडियो। किसी भी प्रोग्राम को कॉपी करने के लिए सबसे पहले हमें उसमें ओपन करना है ऑफसेट सेटिंग पेज में, और उसमें इनपुट आउटपुट चैनल को 4 नंबर कर लेना है जब हम एम कार्ड से कॉपी कर रहे हैं। देन हमें सेलेक्ट करना है एडिट मोड, हमें आ जाना है प्रोग्राम पर। देन हमें फोल्डर पर क्लिक करके डिवाइस पर आना है। डिवाइस पर आने के बाद हमें प्लस का सिंबल दबाना है, और हमें आ जाना है एम कार्ड में। एम कार्ड में हमारे जो भी प्रोग्राम है सब ओपन हो जाएंगे, उसमें से प्रोग्राम को सिलेक्ट कर लेना है, और इसी तरीके से फॉलो प्रोसेस करते हुए आप इजीली कॉपी कर सकते हैं एम कार्ड से मशीन के अंदर कोई भी प्रोग्राम। इसी सेम प्रोसेस को फॉलो करके आप किसी भी पेन ड्राइव से भी प्रोग्राम को मशीन के अंदर कॉपी कर सकते हैं। बस ध्यान देने वाली चीज़ ये है, इनपुट आउटपुट चैनल के अंदर उस समय आपका पेन ड्राइव जब कॉपी करते हैं तब 17 नंबर लिखा होना चाहिए। थैंक यू।